कहानी का नाम आखिरी ट्रेन। पात्र राहुल, एक शांत और समझदार लड़का, टिकट चेकर, रहस्यमयी बूढ़ा आदमी, काली साया। ट्रेन में दिखने वाली डरावनी आत्मा कहानी शुरू होती है। एक रात राहुल ऑफिस से देर से निकला। बारिश हो रही थी और उसे घर जाने के लिए आखिरी ट्रेन पकड़नी थी। समय था रात के 12:30 का। वो प्लेटफॉर्म नंबर 13 पर पहुंचा, जहां एक पुरानी सिसकती हुई ट्रेन खड़ी थी। ट्रेन लगभग खाली थी। राहुल ने सोचा, चलो अच्छा है, भीड़ नहीं है। जैसे ही वो अंदर बैठा, एक बूढ़ा टिकट चेकर धीरे धीरे उसके पास आया और बोला, यह ट्रेन हर किसी के लिए नहीं होती। राहुल चौंका, लेकिन समझा शायद बूढ़ा आदमी पागल है। ट्रेन चली। खिड़की से बाहर सिर्फ अंधेरा था, न स्टेशन, न रोशनी, न कोई आवाज। और फिर ट्रेन में अचानक एक और यात्री दिखाई दी। सफेद साड़ी में एक औरत, जिसके बाल उसके चेहरे पर झूल रहे थे। राहुल डर से जम गया। औरत धीरे धीरे उसकी तरफ आने लगी। तभी वो बूढ़ा टिकट चेकर फिर आया और चिल्लाया, नीचे झुको, मत देखो उसकी आंखों में। राहुल झुक गया। ठंडी हवा का झोंका आया और वो औरत गायब हो गई। राहुल हांफते हुए बोला, ये सब क्या था? बूढ़ा बोला, ये ट्रेन उन आत्माओं की है जो अधूरी रह गई थी, जो आखिरी सफर में फंस गईं और हर साल इसी रात चलती है, सिर्फ एक यात्री को छोड़ने के लिए। राहुल ने डरते हुए पूछा, कहां छोड़ने के लिए? बूढ़ा बोला, मरने के लिए। राहुल कांप गया और चीख कर उठा और पाया कि वो अपने घर में है, पसीने में लथपथ। लेकिन टेबल पर पड़ा ट्रेन टिकट अभी भी गीला था और उस पर लिखा था, प्लेटफॉर्म 13, रात 12:30, एक बार की सवारी। कुछ दरवाजे सीधे मौत की तरफ खुलते हैं।